और सबसे पहले बात है तो देखिए, ये जो है मेरी गाड़ी में जो है ना पेट्रोल ख़त्म हो चुका है। और ये जो है मेरा बड़े भैया है, तो देख लीजिए हम लोग जो है ना गाड़ी को धक्का दे करके ले जाते हैं। और यहाँ हम लोग जो है ना मुजफ्फरपुर में फंसे हैं। तो देखिए आप लोग जो है ना लाइव को जो है ना शेयर कीजिए, और जो भी मेरी चैनल पे नहीं है वो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए कोई नज़दीकी है तो हमको पेट्रोल चाहिए तो मदद कीजिए। देखिए देखिए पसीना से जो है देखिए। नहीं भैया एगो काम कीजिए ना आप। नहीं सुनिए ना भैया, थोड़ा पेट्रोल पंप पे जा सकते हैं साथ में बैठा करके। देखिए ये जो है मेरे भैया से हम हेल्प ले रहे हैं अभी। हाँ भैया, यहाँ पर पूरा 1 ही किलोमीटर है। सर को बैठा लीजिए, सर को मालूम है हम यहाँ पे रुकते हैं, जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, शंखा नहीं रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ भैया, तो देखिए ये भैया को जो है ना हम बोले हैं हेल्प करने के लिए, तो जा रहे हैं भैया पेट्रोल पंप पे अभी। हाँ तो ले भाई कुछ बैग बोतल ला तो हम फर्स्ट बार जो है आए हैं मुजफ्फरपुर। और देखिए मेरा बाइक है तो देखिए जा रहा है मेरा भैया अभी फ़िलहाल में। हम जो है गाड़ी के पास है यहीं पे अभी। तो देखिए मेरा पेट्रोल कब तक आ रहा है भैया लेकर के।